नेहा को जानवरों से बहुत प्यार था। एक दिन उसके पापा एक पिंजरे में हरा पीला तोता लाए। नेहा बहुत खुश हुई। वह उसे मिर्ची और दाना फल खिलाती, उससे बातें करती। लेकिन धीरे धीरे नेहा का मन भर गया। अब वो स्कूल जाती, दोस्तों के साथ खेलती और तोते को भूलने लगी। तोता दिन भर पिंजरे में चुपचाप बैठा रहता। उसका मन बुझने लगा। एक दिन नेहा ने देखा कि तोता खाना नहीं खा रहा था। उसकी आंखें सूनी थी। डॉक्टर ने कहा यह उदासी से बीमार हो गया है। नेहा बहुत रोई। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। नेहा ने पिंजरा खोला और तोते को उड़ने दिया। तोता उड़ते हुए एक बार नेहा की ओर मुड़ा, जैसे कह रहा हो शुक्रिया। प्यार सिर्फ रखने से नहीं, निभाने से साबित होता है। और ऐसी ही प्यारी कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।